हे गाइस, आज हम सीखेंगे इंस्टाग्राम से कोई भी रील्स हम डाउनलोड कर रहे हैं। डाउनलोड होने के बाद गाइस जब हम उसे प्ले कर रहे हैं तो उसमें म्यूजिक नहीं आ रहा है, यानी कि साउंड नहीं बज रहा है। तो गाइस इसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं, आज की वीडियो गाइस आपको मैं ये चीज़ सिखाने वाला हूँ। सो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, प्लीज़ वीडियो को पूरा वॉच करना। और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि ऐसी कोई नई वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो गाइस चलिए फटाफट से सीख लेते हैं रील्स साउंड सही करना। ओके, तो आपको यहाँ पर अपने इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है। यहाँ पर मैं अपने इंस्टाग्राम को ओपन कर लेता हूँ। ओपन होने के बाद गाइस आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। मान के चलो यहाँ पर ये वाली रील्स आपको डाउनलोड करनी है, यहाँ पर आप देख पा रहोगे। तो सिंपली गाइस आपको यहाँ पर शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ओके, इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है, ऐड रील टू स्टोरी। ओके, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, क्लिक करने के बाद थोड़ी देर वेट करेंगे, लोडिंग हो रहा है यहाँ पर। उसके बाद गाइस आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। ठीक है, जैसे आप शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको सबसे पहले आपको अपनी स्टोरी को थोड़ा बड़ा कर लेना, रील्स को। ठीक है, आपको दोनों फिंगरों से, दोनों उंगलियों से कुछ इस प्रकार से इसे जूम कर लेना है, यानी कि बड़ा कर लेना है। ओके, और उसके बाद गाइस आपको ऊपर देख सकते हो यहाँ पर एक साउंड का लोगो बना हुआ आ रहा है, यहाँ पर आप देख पा रहे होगे। ठीक है, तो इस पर एक कट लगा हुआ है। ठीक है, अगर ये कट लगा होगा तो गाइस आपका जो साउंड है ना, उसमें साउंड में आवाज़ नहीं आएगी। ठीक है, यानी कि आपके रील्स में आवाज़ नहीं आएगी। इसे आप यहाँ से जैसे ही हटा देते हो, ठीक है, जैसे ही हटाओगे आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप रील्स को डाउनलोड कर लेते हो तो आपकी रील्स में ना तो साउंड यानी कि आवाज़ नहीं आएगी। ठीक है, तो आपको जब डाउनलोड कर रहे हो तो सिंपली इसको आपको यहाँ से इसे देख लेना है और इस वाले ऑप्शन को यहाँ से हटा देना है। ठीक है, इतना करने के बाद आपको यहाँ 3 डॉट पे क्लिक करना है, कॉर्नर में 3 डॉट हैं। जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको सेव स्टोरी का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ठीक है, सिंपली आपको सेव स्टोरी पे क्लिक करना है, आपकी स्टोरी डाउनलोड हो जाएगी और आपका जो साउंड नहीं आ रहा है, यानी कि म्यूजिक नहीं बज रहा है रील्स में, वो आना स्टार्ट हो जाएगा। सो गाइस इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में रील साउंड को सही कर सकते हो। सो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना एंड कमेंट करना। और आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि ऐसी कोई नई वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सो यार मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।